अगर हिम्मत नहीं है केदारनाथ की चढ़ाई करने का तो आप लोग वहां जाते ही क्यों हैं? आप लोगों को लगता है कि हम तीर्थ करने जा रहे हैं जिससे पुण्य मिलेगा, लेकिन जाने अनजाने में आप लोग पाप करके आते हैं, क्योंकि आप लोगों के कारण साल में हजारों गधा और घोड़ा मर रहे हैं, जिसके ऊपर एक एक कुंटल का व्यक्ति बैठ जाता है, ऊपर से सामान भी। और जब वो जानवर नहीं सकता तो उसको मारा जाता है, साथ ही मालिकों द्वारा उसको टाइम पर खाना नहीं दिया जाता है, सिर्फ मालिकों का जेब भर रहा है। अगर जाना है तो खुद के दम पर जाइए। वीडियो को शेयर कीजिए कि कम से कम अब से कोई ऐसा ना करे, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। हर हर महादेव।